फिल्मों में साउंड इफेक्ट कैसे बनाए जाते हैं। नंबर 1, मूवी में आप जो पटाखे की आवाज सुनते हैं उसे बैलून के ऊपर कार को चलाकर रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 2, फिल्मों में हड्डी टूटने की आवाज को सब्जी तोड़कर रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 3, फिल्मों में घोड़े की दौड़ने की आवाज को पत्थर से रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 4, मूवी में बारिश की आवाज नकली होती है, उसे रेत से रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 5, फिल्मों में थप्पड़ की आवाज को चप्पल से रिकॉर्ड किए जाते हैं। नंबर 6, मूवी में लेजर की आवाज को ऐसे रिकॉर्ड करते हैं। नंबर 7, एरोप्लेन की आवाज को कार्डबोर्ड और टायर की मदद से रिकॉर्ड करते हैं। नंबर 8, फिल्मों में पक्षी के फड़फड़ाने की आवाज को कपड़े से रिकॉर्ड करते हैं। नंबर 9, फिल्मों में कीचड़ में चलते समय आवाज को कुछ ऐसे रिकॉर्ड करते हैं। नंबर 10, मूवी में बम फटने की आवाज को कुछ ऐसे रिकॉर्ड करते हैं।